अभी चल तो रहा है वो बंदा, वो बाबिल खान। तूने वो वाली वीडियो देखी है? हाँ, वो ऐसे करके बोलता है यू डोंट ओन ए वुमन ना आप। मैं उसकी रील पे एक ने टॉप पे कमेंट किया, मैं इतना हंसा, कह रहा मांग रहा है। भाई पता है उसकी एक्टिंग उसमें अच्छी है, लेकिन रेलवे मैन में जो बंदा रियल लाइफ में चूतिया हो ना फिर तो मुझे उसकी कोई बाहुबली लेवल मूवी चाहिए उसको अच्छा एक्टर मानने के लिए। अब एक तो ना मेरे को डिप्लोमेटिक बातें समझ नहीं आती, जैसे डुअलिटी, क्रूएल वर्ल्ड, ये बातें क्यों नहीं। तेरे से पूछा गया भाई मैस्कुलिनिटी क्या है तेरे लिए, तू मर्द क्या है आज की जनरेशन, बता दे क्या है।